सो गाइस मेरा नाम है गेशियम और तो गाइस इधर गाइस विलेजर्स का गाइस अभी प्लेन लैंड हुआ है। तो कैसे आप विलेजर? अरे मैं अच्छा हूँ यार, और तू कैसा है? बहुत दिनों के बाद मिला। हाँ, बहुत दिनों के बाद मिला हो ना। ये बच्चे इसका है। निकल वैसे निकल, चल किधर है? तो गाइस आप कितने लोग आए? आप कित डॉक्टर किधर गए भैया? हाँ इधर क्या कर रहे हो? रुको गाइस यार, ढकेल लूँ क्या? आप कितने लोग आए थे? 9 बच्चों को मिला के? हाँ किसका है वो? पता नहीं, हमारे साथ आया है एक। ओए इधर आ, बोलो भैया। वो जो बच्चों नहीं कर रहे हो क्या? यस भैया, उसको मार डालो। ठीक है भैया, उसको मार डालता हूँ। क्या रे बच्चा? अच्छा कैसा है रे बेटा तू? चौकी चाहिए? भैया वो बच्चा किधर है? मेरे घर में बच्चा किधर है? अरे क्यों उसके अंदर जा रहा है टकले? निकल बाहर। सॉरी भैया जी। अरे किधर गया वो छोटा यार? अरे यार तुम्हारा बेडरूम ये यहाँ पे? तो गाइस हम इधर लंच करते हैं सब मिलके, और गाइस हम इधर अपने पैर रखते हैं क्योंकि ये मछलियाँ साफ करती है वो पैर। किधर है? अरे यार वो अच्छा यार एक ही है बस। तो गाइस इतना बड़ा भाई एरोप्लेन, बाप रे। विंग तो देखो भाई इसके, बाप रे। ऊपर से देखिए ऐसा लग रहा है भाई, कड़क है यार। तो इधर टायर है और इधर भी टायर है, पीछे भी टायर है। एंट्रेंस कहाँ से? ओ हो गया। बाप रे, यहाँ पे तो गाइस ये क्या है? टीवी। गाइस ये यहाँ का टीवी देखता है, ये यहाँ का टीवी देखता है, और ये यहाँ का, ये यहाँ का, और ये यहाँ का, और ये सामने वाला यहाँ का। कोई पायलट बाबू? तो ऐसे यार गाइस पायलट रूम, और एक पायलट किधर गया? बाप रे बटन गाइस देखिए कैसे। ओए चल मत कर। ठीक है ठीक है, मैं आया कहाँ से था? तो गाइस देख सकते हैं आप, ये रहे गाइस पायलट बाबू। बाप रे गाइस, एरोप्लेन तो गाइस इन्होंने कड़क बनाया। आप कहाँ का टीवी देखते हो? ओए बाजू को सर, मुझे टीवी देखने दे। आप कहाँ का टीवी देखते हो? मेरे मुंह में टीवी है कह रहे हैं। है नहीं पागल। ओ पीछे टीवी लगा, सॉरी। बाप रे, डिस्टर्ब नहीं करते इनको। गाइस इधर भी गाइस, तू ही था ना बच्चा वो? ओए एक काम करते, नीचे कौन गया रे? गाइस एक काम करता हूँ, नीचे भी गाइस 8 बेड लगा ही देता हूँ, क्योंकि गाइस 8 जन आए। पैसे लूंगा इसमें इनसे। 1 2 3 4 5 6 7
अब लो तुम्हारा बेडरूम हो गया। कितने कम लोग आए यार, फालतू में इतना मेहनत किया मैंने। हो गया मैं भाई, फिश टैंक में कोई आया नहीं ना। तो ऐसे इन झोपड़ियों के अंदर भी हाउस है। इधर गाइस रात में विलेजर्स खाना खाएंगे। गाइस इतने सारे पेड़ है यार। विलेजर्स, एक भी विलेजर उधर नहीं आ रहा। नीचे उतर ले पागल। मेरे डॉग, बाप रे सांप। भाई मेरे भैया, गाइस मेरे भैया किधर गए पता नहीं। ये तो पायलट है यार, पायलट बाबू भैया किधर। ओ अरे यार इस डोर में इतना कंफ्यूजन होता है ना, क्या बताऊं। बाप रे यार एरोप्लेन गाइस देखिए कितना कड़क है ना। इतना बड़ा एरोप्लेन है और कितनी सी जगह है यार अंदर। मुझे यार बैठना है यार इस एरोप्लेन के अंदर। गाइस विंडो सीट है क्या अंदर? है ना इधर विंडो सीट। मुझे बाहर यार शीश की वजह से कुछ दिख रहा ही नहीं। ये तो पूरा बंद हो गया। बस ये भी बंद हो गया। ये कुछ नहीं, ये जान की कुर्बानी देनस तू मर जानी, तबाही पक्की है दास तू रे जानी। अभी काम करता हूँ, इसको मार डालता हूँ। सॉरी रात होने वाली है तो इस एक काम करता हूँ, एरोप्लेन के अंदर जाके बेड लगा देता हूँ। पायलट बाबू वो सब सोएगी इधर ही। यार टीवी फालतू आगे लगा है यार, लकड़ी का बोर्ड लगा है ऐसे लग रहा है। मुझे नहीं सुना यार, पायलट बाबू उनके लिए कर रहा और सब लोग यार। तो इस पूरी जगह पे गाइस क्या करता हूँ, बेड लगा देता हूँ। चढ़ के आ रहा है, आ रहा है। ओ सब एरोप्लेन में ही सो जाओ यार। क्या चलो ऊपर। भैया भैया को गाइस मैं गाइस जाके गाइस बताता हूँ। भैया भैया किधर हो आप? मैं उन्हें मारने नहीं जा रहा हूँ। गाइस भैया गई थी। तो भाई कोई नहीं रहा नीचे, तो भाई कोई नहीं रहा। ओ भैया भैया ओ बोल भैया, आपने एरोप्लेन कितने को लिया? ये क्या पूरे के पूरे 80, पूरे के पूरे 100 एमरल्ड, बस पूरे के पूरे 100 एमरल्ड के ब्लॉक्स का। अरे अबे साल, अबे यार कोई भी नहीं सो रहा क्या?
आज के इनमें जागरण है यार। नटखट अच्छा भैया है ना, तो भैया आप मुझे ये दोगे? हाँ हो दे दूंगा, पर मुझे एमराल्ड्स के ब्लॉक्स दो। चलो चालीस यहाँ से निकाल देता हूँ भाई। कौन है यार, सुबह सुबह मूड खराब कर डाला। पक्का इस मेरे बेस के अंदर ही है। हुए बस कुछ नहीं था। इधर के भैया भैया बस पायलट ना हुआ भैया। ये लीजिए आपके एमराल्ड्स। तो इस पीछे वाले भैया ले लेंगे। तो भाई ओए भैया किधर गया? इस पता नहीं, उनको एमराल्ड्स दे देना बस। उनको पता नहीं है इस क्रिएटिव में इसमें एमराल्ड्स दे रहा हूँ। भैया भैया हाँ भैया भैया मेरे भैया एक काम करता हूँ, पायलट बाबू को ही दे डालता हूँ। नहीं इस भैया को दे डालता हूँ, भैया क्योंकि इनके चीफ है ना। भैया इधर है यार, एक यार भैया। अरे यार भैया इधर अंदर भी नहीं होंगे, वो विलेजर है ना। भैया नहीं है कह रहे। ओ भैया ऊपर है, ऊपर है भैया। ओ भैया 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 खट्टी मीठी लगा, खट्टी मीठी खट्टी मीठी खट्टी मीठी लगा भैया। भैया मेरे ख्याल से गाइस नीचे गिर गए होंगे यार। ऊपर गाइस उठ के देखता हूँ, भैया आइलैंड के ऊपर ही नहीं दिख रहा यार। तो ये लो भैया, मिल गए, बहुत अच्छा। गाइस यही थी गाइस मेरी वीडियो। तो ऐसे एरोप्लेन अभी मेरा हुआ भैया। आप जाओगे कैसे? हम क्यों
बॉस मंगवा लेंगे। ठीक है, तो ऐसी थी आज मेरी वीडियो। टेक केयर, बाय बाय, सी यू लेटर, पीस। मजाक कर रहा हूँ।